सही समय आने पर सब ठीक हो जाएगा। धैर्य रखो मित्र, अपनी मेहनत पर विश्वास रखो, किस्मत का रोना मत रो। बड़ी जीत चाहिए तो बड़ी मुश्किलों से लड़ना सीखो। दुनिया का काम है बोलना, तुम्हारा काम है करके दिखाना। हर ठोकर तुम्हें गिराने नहीं, चलना सिखाने आती है। सपने बड़े हैं तो नींद का त्याग करना ही होगा। अपने कल से बेहतर बनो, किसी और से मुकाबला मत करो। हिम्मत मत हारो मित्र, अभी बहुत कुछ